क्या कभी आपने सोचा है कि सितारों तक फंकने के लिए क्या चाहिए? एरोस्पेस इंजीनियरिंग की दुनिया में आपका स्वागत है। ये रोमांचक क्षेत्र भौतिकी, गणित और सामग्री विज्ञान को मिलाकर विमान और अंतरिक्ष यान डिजाइन करता है। राइट ब्रदर्स की फ्ली उड़ान से लेकर मार्स रोवर्स तक एरोस्पेस इंजीनियर्स ने सदैव अग्रणी भूमिका निभाई है। वे प्रौद्योगिकी की नवीनतम सीमा पर काम करते हैं, जटिल चुनौतियों के लिए समाधान विकसित करते हैं। चाहे यह अधिक कुशल विमान डिजाइन करना हो या इंटरस्टेलर मिशन की योजना बनाना, एरोस्पेस इंजीनियरिंग का मकसद हमारी सीमाओं को खिसकाने और हमारे दृष्टिकोण को विस्तारित करना है। तो उपलक्ष्य स्थापित करें सितारों की ओबेदन और याद रखें आकाश सीमाहीन है, ये सिर्फ शुरुआत है। राइट ब्रदर्स की फ्लाई उड़ान से लेकर मार्स रोवर्स तक एरोस्पेस इंजीनियर्स ने सदैव अग्रणी भूमिका निभाई है। वे प्रौद्योगिकी की नवीनतम सीमा पर काम करते हैं, जटिल चुनौतियों के लिए समाधान विकसित करते हैं। चाहे यह अधिक कुशल विमान डिजाइन करना हो या इंटरस्टेलर मिशन की योजना बनाना, एरोस्पेस इंजीनियरिंग का मकसद हमारी सीमाओं को खिसकाने और हमारे दृष्टिकोण को विस्तारित करना है। तो उसी लक्ष्य स्थापित करें सितारों की ओबेदन और याद रखें आकाश सीमाहीन है, यह सिर्फ शुरुआत है।